नमस्कार, सिटी स्टार न्यूज में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज के मुख्य समाचार। राजस्थान, मध्य प्रदेश समेत अन्य राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव कांग्रेस को मिली अपार सफलता ने कांग्रेसी कार्यकर्ताओं में ऊर्जा का संचार कर दिया है। गिरिडीह से अख्तर इमाम की रिपोर्ट। जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। दूर से बात करूँगा यार, मैं बात ना कर पड़ा सुनाइए ना। सब आएगा ऐसे करने से हो गया। अरे झंडा ऊपर कीजिए। अरे अगरा इधर करे, अगरा इधर करे। हमें जो मौका दिया है दोबारा फिर से, इसके लिए हम जनता को एक बार फिर बधाई देते हैं, धन्यवाद देते हैं। और कांग्रेस पूरी तरह उनकी भावनाओं पर खरा उतर कर दिखाएगी, इसका पूरी तरह विश्वास है। ये आम जनता की जीत है जो झूठ और अविश्वास से ग्रसित हो चुके थे और जिन्हें विश्वास था कि कांग्रेस ही उनका दामन थाम के और उनको पार घाट लगा सकता है। आज ये जीत जहां भी हुई है वो कांग्रेस पार्टी की स्वच्छ छवि और उनके जो भी वो बोलते हैं वही करने के वजह से हुई है। ये पूरा का पूरा विफलता नरेंद्र मोदी सरकार की है, जिन्होंने सिर्फ जुमलेबाजी की है। जुमलेबाजी के अलावा उनको कुछ नहीं आता है। उनको सिर्फ धर्म के नाम लेके लोगों में बंटवारा करने आता है, जिसका परिणाम स्वरूप आज लोगों ने उनको नकारा है और 3 राज्य में हमारा सरकार आया है। और मैं आश्वस्त करता हूं कि 2019 में पूर्ण बहुमत से कांग्रेस की सरकार आएगी। राहुल गांधी जी के नेतृत्व में हमारा देश आगे बढ़ेगा और हम लोग बहुत तरक्की करेंगे। धन्यवाद।